शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अल्बत्ता तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह और क़यामत की उम्मीद रखता है और अल्लाह को बहुत प्यार करता है।
MashaAllah, Babi Ali, Mutura, the last name, the group of the law, and the people that they appeal to the room which are the best. Okay, the body of Yahya, Sialkot, we had for his share of his birthday, for his people, and Charlie, his father said, to Kalame, the last name, my father, the light of the Lord. لو خذيتم فلم تجدوا لو خذيتم فلم تجدوا تيرا وجود الكتاب لو خذيتم فلم تجدوا تيرا وجود الكتاب Gumbaya Adhiran Gumbaya Adhiran Tere Munit Me Hava Lauk Dito Padam Dito Tera Vujud Kitana आग में आग हाथ में आग में आग हाथ में तेरे दूर से बरो जर्राएं को दिया जर्राएं को दिया Thank you.
जिसे भी विभिन्न दृष्टि से अनुभव के ज्ञान को अभी भी कुछ ज्यादा अच्छा नहीं हुआ और जब याद में ये अभी एक और मोहन जाया है, लेकिन चिज्ञाया ने इन भी हल्कों के अंदर अपनी एक शनाख्त बनाई है और इस शनाख्त में एक नुमाया के कारण इधर आदमी को इस्लामिया के जरिए तमाम होने वाले लगातार काम है। जैसे 2018 से जो सफर शुरू हुआ है, हर साल सीरत कांग्रेस मुनद होती है और आज ये पांचवी सीरत कांग्रेस इधर आदमी इस्लामिया के जरिए तमाम मुनद की जा रही है। मैं मुंतमिस हूँ इस कांग्रेस की चीफ ऑर्गेनाइजर और शोभा अली जी वो उन्होंने इस्लामिया की सरकार डॉक्टर सैयद असादिया से कि वो शोभा के लिए मुकदमी तालिबान और कांग्रेस के आगाज होना डॉक्टर सैयद असादिया भाई से फकरे चमन हो शमाए रोशन तक
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عظیم طریقۂ اسلام کی ایک ایسی استثنائی شخصیت ہے کہ جن کی ذات اقدس میں انسانیت کے اعلیٰ تمام پہلو اپنی کامل ترین صورت میں جمع ہیں. آپ کی زندگی کا مطالعہ گویا تمام انسانیت کا مطالعہ ہے. سیرت کا مطالعہ گویا معرفت کے سمندر میں بواسی ہے اور بواسی کا یہاں جاری رہے گا. لوگ اپنی ہمت کے مطابق ہمیشہ اس سے نئے نئے گوہر تلاشتے رہے ہیں. ہر دور کے انسان اس سے اپنے خزانے سے مالا مال اور تقسیم کا پیس کا عمل نہ اترنے والا ہے اور نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ جہاں دائمی اسوہ حسنہ ہے وہی امتیاز بھی صرف اور افعانہ جاتا ذکر کی حامل ہستی کی وہ حاصل ہے کہ دنیا بھر کے تمام سوانے کے گاروں کی میں لکھے جانے والی سوانے حیات اور اگر تمام حدود کو بھی اکٹھا کر دیا جائے تو صرف تنہا آج صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر لکھی گئی کتب کی تعداد کو بھی نہیں پہنچ سکتی. سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی اعزاز ہے کہ ہر قوم اور ہر آن تبدیل ہوتی ہوئی دنیا کے ہم رکاب ہوئے اور ہمارا چہر رشد و خطائے کے بعد بادتی نظر آتی ہے. جو بھٹکتی ہوئی انسانیت کو نشان منزل نہیں بلکہ دوام منزل عطا ہے. اسی لیے ہر دور کے سیرت نگاروں نے اپنے خاص اہم اور اسلوب و منہج تحدیات احوال و زمانہ کی رائے سامنے رکھتے ہوئے چمنستان سیرت سے پوشا چھینی کی. یقیناً یہ سلسلہ تا قیامت جاری ہے. معزز سامعین کرام، ڈاکٹر محمود احمد غازی نے اسی مغربی مصنف کا ایک اور ذکر کیا ہے کہ محمد بائی گاڈی از اباؤٹ ٹو سیٹ نیو ہارائزنز. یہی وجہ ہے کہ ادارہ غربی اور جمہوری اسلامیہ نے پانچویں بین الاقوامی سیرت کانفرنس کا موضوع ہی ادب سیرت کے معاصر رجحانات مسائل و امکانات منتخب کیا جس کے بنیادی مقاصد میں یہ پہلو مد نظر تھے کہ ادب سیرت کے معاصر رجحانات ان کے منابع و اساتید کا جائزہ لینا، نمبر دو معاصر مذہبی تہذیبی و ثقافتی سماجی و معاشی سیاسی اور سائنسی اور ٹیکنالوجیکل چیلنجز کے لیے سیرت کی عدم کی تشکیل امکانات اور مسائل کا تجزیہ. یہ بنیادی مقاصد اگرچہ بہت سے ذیلی مقاصد اپنے دلوں میں لیے ہیں لیکن تنگ دامی وقت پر شکوا بھی ہے اور یوں بھی اہل علم و متخصصین اس سے بخوبی آگاہ. جامع اور متوازن سیرت نگاری اور تجزیاتی مطالعے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ ہمارے پاس سیرت پر جو مواد موجود ہیں اس کی نوعیت پر نظر، یہ بھی معلوم ہو کہ کس عہد میں اس پر کی داغ پیر ڈالی، وہ کس ماحول میں تیار ہوا، جس زمانے میں وہ پروان چڑھا اس کے رجحانات کیا ہے، یہ بھی تفصیل سے معلوم ہو کہ اس سرمایہ نے اپنے محافظ کیا ہے، ان کی استنادی حیثیت اور مرتبہ کیا ہے اور اس کی جانچ پرکھ کے لیے کیا اصول. ان مقاصد و اہداف اور سوالات تحقیق کے پیش نظر موضوع سے متعلق اہم مباحث پر علمی اور تحقیقی مقالات لکھنے کے لیے اکتوبر میں اہل علم اور ادب دانش کو دعوت دی ہے. اور اندرونی ملک سے الحمد للہ 150 سے زائد قریب ملخص موصول ہوئے ہیں. سائنٹیفک کمیٹی نے ریویو کیا اور مکمل مقالات کی تصویری کے بعد اس 3 روز کا جاری کرنے والے کانفرنس میں 90 کے قریب پریزنٹیشن ہوں. محسنین،
तीन होता है जारी मेमोरी कॉन्फ्रेंस जिसमें ऑनलाइन और इन कैंपस दोनों तरह से हम मीटिंग अपनी तरीका पेश करें। इस मतलब कॉन्फ्रेंस में एक खसूसी तकरीर खुतबे सीरत की पसीदाई के सेशन का भी इंतजाम किया गया है ताकि जो आम और मुमताज हो गुजशतर एक दो साल के अरसे में इनमें सीरत के हवाले से शायद हुई है इनसे एनएमरी को रू शनास करवाया गया और यकीनन कॉन्फ्रेंस के प्रोग्राम में ये इल्मी और तहकीकी और असर अरबी और उर्दू की 70
हुक्म है और 140 के करीब तहकीकी मकाला का रिसर्च आर्टिकल है और 350 से ज्यादा इल्मी मकाली मुख्तलिफ जराए में शायरा होकर अहले इल्म से सनद कबूलियत हासिल और फिक्र फराही के हवाले से सनद का दर्जा रखते हैं और इसी सिलसिले में सर सैयद भी जारी करना मुझे लगता है के मुझे इसके अलावा लातादाद मुल्की और गैर मुल्की कॉन्फ्रेंसेस में अपने इल्मी मकाला पेश कर चुके हैं ये और इनकी जो इल्मी खिदमात है उनके इकराम में नुफूस के वार्ड से उनको बताया ये उनकी जिंदगी का एक पहलू है और पिछले दो दिन से जब मैं उनके करीब हूँ तो और भी कई एक रस्ते खुल रही हैं और बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है लेकिन जाहिर है कि ये मौका उन सबके बयान करने की है और मैं मजीद उनके और आपके दरमियान शायद भी नहीं होना चाहता तो मैं कलीजी किताब के लिए मुंतमिस को प्रोफेसर डॉक्टर अबू सुफियान इस्लामी से मौका लेने का निर्णय मोहतरम भाई चांद साहब और माननीय डॉक्टर सैयदा सादिया साहब और स्टेज पर दीगर अहिंदा और सैयदा सादिया साहब ने तामीम और सामिया का अदब इस्तेमाल किया है मैं सामिया का लफ्ज न इस्तेमाल करके मुहसना का लफ्ज इस्तेमाल करूंगा जो एक पुरानी लफ्ज है और खवातीन इस्लाम में भी इस्तेमाल किया जाता है आज का जो मौजू है वो आपके सामने है कि सीरत निगारी के हवाले से मुआसिर तहदियात इन चैलेंजेस क्या है इन सीरत निगारी तकाजे और सबसे पहले कुरान की एक आयत पढ़ना चाहूंगा कद अंजलल्लाहु इलैकुम ज़िक्र रसूलुल्लाह यतलू अलैकुम आयातिल्लाहि लियुख्रिजल्लज़ीन आमनू वअमिलुस सालिहात मिनल ज़ुलुमाति इलैन्नूर ये जो आयत मैंने पढ़ी है इस आयत में जिक्र का और रसूल का लफ्ज आया है और अरबी में जो हर्फ हज आता है वो यहां पर नहीं है जिक्र है और बगैर किसी इंतकाल के फौरन कुरान ये कहना चाहता है कि ये जो किताब है अभी ये बात यहां पढ़ी गई कि लौ बिंदु कलम बिंदु तेरा बिंदु अर किताब अलमा अखबार का जो मिस्रा है ये मिस्रा और कुरान करीम इस आयत में इस कदर इंतबाह और इस कदर इंतबाह है कि ये मिस्रा तो मेरे सामने पहले नहीं था लेकिन जब यहाँ पढ़ा गया तो पूरी तरीके से इस आयत पर उसका इंतबाह होता है बल्कि ये कि ये अलमा है इस आयत की एक तरीके से तौजीह है और तफसीर है और पूरी तरीके से तशरीह है कुरान ये कहना चाहता है कि अगर सीरत निगारी का मसला पेश आए तो सीरत निगारी का जो बुनियादी माखज है जो असासी माखज है बल्कि यूं कहिए कि जो करारा माखज है वो एक तरीके से कुरानी करीम लेकिन इस ऐसे हादिर की जो सीरत निगारी है
बल्कि युग की 207 आप जाएंगे पूरी सीरत इदारी का जायजा कीजिए तो इस पूरी सीरत इदारी में कुरान को जो अहमियत दी जानी चाहिए कुरान को जो असासियत मिलनी चाहिए थी मेरे अपने नाम से मुताबिक तो नाम मुझे नजर आता है तो सबसे बड़ा जो मतलबा है हम लोगों से आप लोगों से वो ये है कि कुरान को बुनियादी मान बनाया जाए कहते तो सभी है लेकिन पूरे तरीके से उसकी इकदार की इंतजाम की इंतजाम की जरूरत है अगर इस पर तवज्जो न दे तो सीरत निगारी का जो मफहूम है और सीरत निगारी के जो मुतालबात हैं वो हम पूरे तरीके से पूरे नहीं कर पाएंगे इसीलिए हजरत आयशा ने इसी आयत के तनाजुम में ये बात कही थी कि कान खुलकुहु खुलकुल कुरान जब भी मुस्तनद किस्म की मोतबर किस्म की और अथेंटिक किस्म की अगर आपको सीरत निगारी को तरकीब देना है तो कुरान को बुनियादी माफ़ से इस्तेमाल करना होगा यहाँ पर नाम स्पष्ट कर देना चाहती हूँ आप खासतौर से उर्दू सीरत निगारी का और किसी हद तक बल्कि पूरी हद तक अरबी सीरत निगारी का जायजा आप लें तो पूरी जो ये सीरत निगारी है उसमें अगर कोई इम्तियाज का शख्स हामिल नजर आता है कोई एक मुमताज नजर आता है सीरत निगारों में सैयद का पहला नाम है और सैयद का पहला नाम यूं है कि सैयद से पहले जो सीरत निगारी होती थी पर तसावीर और तरकीबात हमारे सामने आती थी उसमें एक तरीके से अकीदत हो तो सीरत का अकीदत मंदी से ताल्लुक बहुत ज्यादा था और सुसज्जन का यह कहना था कि सीरत निगारी को इल्मी अंदाज में तरकीब किया जाए मैं पाकिस्तान के दो लोगों का नाम देना चाहूंगा एक तो निगार सज्जाद सैयद साहब का एक अदीब रहमान साहब का इन दोनों साहिबान ने पूरी तरीके से वाजे तरह ये बात कही है कि उर्दू सीरत निगारी को किसी आरमाना अंदाज में देखने की कोशिश की है इसे दानिशवराना अंदाज में देखने की कोशिश की है तो पहला नाम सशक्त कर लिया जाएगा और दूसरा नाम जो आता है अल्लामा शिफी नुमानी का आता है लेकिन अल्लामा शिफी नुमानी की जो सीरत नबी है जो सीरत निगारी है वो एक तरीके से मुझे नहीं मिली है मेरा खुद एक मुकाबला है कि नबी में कुरान है उस मुकाबले में मैंने सारी बातें कहने की कोशिश की है और एक तीसरा नाम आता है मौलाना का आता है लेकिन अफसोस इस बात का है कि राही साहब ने कोई इस तरीके का काम किसी ट्रेनिंग के तहत किसी खास मकसद के तहत प्रोजेक्ट के तहत सिर्फ नबी पर काम को नहीं किया लेकिन यहाँ पर उनकी दो किताबों का हवाला देना चाहूंगा जिसमें कुरान करीम को असासी बुनियादी माफिक की हैसियत से मुस्तफी होने की कोशिश की गई है एक तो उनका पतला सा रिसाला है कि आमदूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिद्ध है मुसा मैं यहाँ ये बात कहना चाहूंगा कि सीरत नबी में जो सिद्ध नसर के तारीख से बात की गई है जो मक्का या मक्का की हैसियत से जो बात की गई है जो सफा मरवा की हैसियत से बात की गई है इन सारी चीजों के सिलसिले में ईसाइयत को जो इदराक रहा है और हजरत इब्राहिम तक अल्लाह के सिलसिले को पहुंचाने के सिलसिले में जो धर्म की अजारियां और मक्कारियां की गई हैं उन मक्कारियों का सही जवाब अहदीस की रोशनी में कुरान की रोशनी में मौलाना फराही ने दिया है और मौलाना फराही की इन सारी चीजों को नवाशी घुमानी ने सिर्फ नबी के पूरी तरीके से इस्तेमाल किया है अगर आपके सामने मकान पेश की हो तो
प्राणी के हवाले से जो हुकूम है उन हुकूम को देखिए, इसके अंदर नबी ने मौला फाइस से कहां कहां उन्होंने इस्तेफादा किया है। और एक किताब मौला फाइस की और है, से पहले कुछ
सिराते मुस्तकीम से मुझे इस तरीके के इतने तराजम है मैं समझता हूँ कि ये मुनासिब नहीं है और अल्लाह के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो शख्सियत है मुनासिब होती हुई नजर आती है सारे का जो तर्जुमा है लुगत की रियायत से जो दीवानी अरब है शायरी की रियायत से अगर देखा जाए तो सारे का जो लोभी मफहूम है वो सिर्फ ये है उसके मानी सकारता जैसे कोई शख्स होता है किसी चीज को पाने के लिए किसी चीज को हासिल करने के लिए परेशान होता है खोया हुआ रहता है अपने आप को भूल जाता है इसी तरीके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो भी सिराते मुस्तकीम की तलाश में थे तो इस किताब आखिर के नूर के सिलसिले में या यूं कहें कि जहाज की तालीम से निकल कर दीन इस्लाम के नूर में आने के लिए वो परेशान थे उसी के लिए यहाँ पर सब का लफ्ज इस्तेमाल किया बेशुमार ऐसे अल्फाज हैं जिसका सीधा इंगारी से सारूप है उन सारे लफ्जों को की रोशनी में एक नई सीधा इंगारी की तरकीब देने की जरूरत है मैं यहाँ पर इस हवाले से कल इमाम का हवाला देना चाहूंगा अहमद रजा खान रैदी साहब का उन्होंने इसका जो लफ्ज का जो तर्जुमा किया है वो बात मेरे को जहन में है सब करना का इस्तेमाल किया है करना इस्तेमाल का तर्जुमा किया है जो बहुत ही मुनासिब किस्म का तर्जुमा है और कल जो मौलाना कराई के नोट्स का मुझे कर रहा था इस हफ्ते में उसमें भी मैंने अभी ये देखा है कि जात का जो मफहूम है लोग भी एक बार से मौलाना कराई ने भी ये किया है तो इस तरीके से तफसीर या तरह से इस्तेमाल करते हुए एक बेहतर तरीन और न्यारे किस्म की सीरत पाक की किताबें में हमारे तरतीब दी जा सकते हैं जो अभी तक उसे बहुत सारे का दौर नहीं दी गई उसमें एक बात और कहना चाहूंगा से किस तरीके का
निहाल होना चाहिए। लेकिन मैं सबसे क्या नहीं यहाँ पे देना चाहूंगा, सबसे जिस तरह से आपको रिश्ता हो जाता है वो हो जाता है और कहीं कहीं रिश्ता होना भी चाहिए, लेकिन किसी शख्स की बदस्तगी का और किसी शख्स के नाराजगी का ये मतलब नहीं होता कि उसकी तहरीर को दिखा जाए, तहरीर का तस्किया और तहरीर कर दिया जाए। सबसे पहले तीन मजदूर लिखा था तहरीर बाद में अहदीस के हवाले से, उन तीनों मजामीन को अगर पढ़ा जाए तो हम अहदीस के रिवायात से या मजमूए अहदीस से किस तरीके से इस्तेफादा करें सीरत निजामी के सिलसिले में और आज की तफसीर के सिलसिले में बड़ी अच्छी गुफ्तगू की, बड़ी फिक्र अंगेज गुफ्तगू से सजग ने इसकी की है। मैं एक लफ्ज इस्तेमाल करना चाहूंगा लेकिन पहले दिन ही शायद बर्कश्ता ना हो जाए। ये कहा है कि जितने अहदीस के मजमू हैं उसको टटोलने के रूप बल्कि लफ्ज इस्तेमाल किया है उसको एडिट करने की जरूरत है, लेकिन समझदारी के साथ बड़ी ही तनदेही या चाहे दस्ती के साथ कहीं हम भटक न जाए तो सिर्फ इतनी सी बात है। मुझसा का हवाला देना चाहूंगा कि मुझसा के हवाले से ऐसी रवायात ऐसी अहदीस बेशुमार सीरत निगारी को पड़ी हुई है। सीरत निगारी के हवाले से इन मुझसा के ताल्लुक से इन रवायात संजीदगी के साथ बहुत ही तनवों के साथ हमें एक बात सीखने जाने को देखना होगा। और एक बात और मैं इस तालुक से कहूंगा, जैसे इसके रिवायत आती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबूतर को ये सिखाया कि उनके काम से दाने निकले, यानी कि इस तरीके की रवायत और भी बहुत सी सारी है। तो इन रवायत को अगर देखा नहीं जाएगा तो सीरत निगारी के तरीके से मसला खैर बन जाएगी। अहदीस के ताल्लुक से हमारे सिखाओं को बहुत ही होशियारी होशियार रहने की जरूरत है। और एक चीज और कहना चाहूंगा कि सीरत निगारी के लिए बहुत जरूरी एक चीज है, जहां तक मुंह ताल्लुक आम का ताल्लुक है तो बहुत सी किताबें किताब के बाद बहुत सी किताबें लिखी गई हैं, खासतौर से अलमना किया जाए, ये तो मेरे बात में की जाए, ये बिल्कुल ना इंसाफी की बात है।
पर जो इस्लामी बात है उसमें ये बात नहीं थी कि हम किताब का जवाब दे पाते खुद बातें अहमदिया के लिखी गई विलियम मेयर के जवाब में उन्होंने लिखा नहीं उन्होंने मुजाहरा नहीं किया अपनी तमाम जायदाद को अपनी तमाम मिलकियत को अपनी बीवी के जायदाद को फरोख करके हिंदुस्तान में उस किताब को तहजीब किया तो इस तरीके का हमें मेयार होना चाहिए मैं यहाँ पर एक अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर थे जो बेथोवन का इशारा है और उनका जो महारा छपा हुआ इसराइली वैज्ञानिका है मोहम्मद लिस्ट के नाम के एक बात से उसका प्रोफेसर अब्दुल अलीम साहब ने सीरे में नबवी और मुंतशिकीन के हवाले से तर्जुमा किया है पचास सौ सफ़े का या सत्तर सौ सफ़े का इशारा ये होगा मैं अपने सीरे के दारों से बल्कि आज के चैलेंजेस के फेस करने वालों से कहना चाहूंगा कि वो तरीन इस इशारे को पढ़ा जाए प्रोफेसर तरीन साहब कोई बहुत बड़े साहिब ईमान के साहिब इस्लाम को नहीं थे उनका इतराज मिस्ट्री कहा जाता था लेकिन उनकी साहिब इल्म थे इस पतले से इशारे में विद्वान का जो जवाब दिया है वो जवाब इंतहाई ईमान का आया है मैं कहना चाहूंगा अपनी नई नस्ल के महासिर के दिलारों से वो इस पत्र से इशारों को पढ़ेंगे फिर इस इशार का किस तरीके से जायजा लिया जाए किस तरीके से उनका जवाब किया जाए बस तो उसमें विद्वान का ये कहना कि आप साथ में इसका जो जवाब उन्होंने दिया है प्रोफेसर तो नबी ने बड़ा ही इल्मी का बहुत ही मुहतदाना और मुदद्दत किस्म का है इसी तरीके से आपकी इस दवा की जिंदगी पर जो बेहतर ने इकरारात के लिए मुस्लिम ने इकरारात किए हैं उसका जवाब भी बड़े इस तरीके से दिया है मतलब उन्होंने उन्होंने ये लिखा है कि बाद आपने शादी इसलिए की थी कि वो खानदान पिछड़ा हुआ था वो खानदान माशर्ती स्थिति के लिहाज से गिरा हुआ था इसलिए आपने शादी किया उसमें उन्होंने मिसाल दिया है और इसी तरीके से बात उनका आपने इसलिए किया था ताकि उस खानदान की उस मुस्तरा की उस मोमिन की हिफाजत की जा सके तो इस तरीके से मुस्तस्कीन के कामों को जायजा किया जाए और इतनी इतराज के एतबार से इतराज के एतबार से उनके जवाब किए जाए कि चंद निकाल मैंने आपके सामने रखा है मैं समझता हूँ कि इन निकाल की रोशनी में हमारे चैलेंजेस क्या है और भी बहुत सी तरक्या हो सकती है लेकिन बात सिर्फ इतनी सी है मैं इस सेमिनार के क्या के सिलसिले में आप लोगों को मुबारकबाद देना चाहता हूँ सेमिनार को कि इससे जो फिक्र है हमारे अंदर तहरीक पैदा होती है कि अहद हाजिर में सिर्फ निगारी के चैलेंज क्या है तकाजे क्या है उन सारे तकाजों को पेश रखते हुए हम सिर्फ निगारी के नए नए उसूलों और नए मानक को इख्तियार करें मैं इन्हीं मालूमात के साथ इन्हीं प्रशासन के साथ आपसे इजाजत चाहता हूँ आप लोग बहुत खुश हम शुक्रगुजार हैं कि आपने अपनी इतनी गुफ्तगू से हमें मुस्तफीद करवाया आज की इस तकरीब के लिए मेहमान खुसूसी के तौर पर हम शुक्रगुजार हैं कि डॉक्टर साहिब रजा बुखारी साहब ने हमारे दावत को कबूल करवाया है और यहाँ बतौर मेहमान खुसूसी तशरीफ लाए हैं मोहतरम डॉक्टर साहब महकमा वकाफ और मजहबी उलूम पंजाब में मजहबी उलूम हैं और जितना मैंने कहने में हिचकिचाहट महसूस करूंगा कि जितना बड़ा आपका होता है उससे बड़ा आपका इल्म रखा है और ये लोग शायद चंद लोग रह गए हैं जो पढ़ के लिखने के साथ शक्ल करते हैं और उन चंद लोगों में डॉक्टर का नाम नुमाया है वाबस्ता है और मुख्तलिफ टीवी प्रोग्रामों के जरिए से इस्लाम का पुरअमन और रोशन चेहरा उजागर करने के लिए कोशिश कर रहे हैं हमारे खुशकिस्मती उन्होंने इस तकरीब में हमारे साथ बची है मैं जाऊँ के साथ
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, ثم صلى الله عليه وسلم مولاي صلى الله عليه وسلم على حبيبك خير الخلق محمد باسط المعروف جامعه محمد صاحب الاحسان والكرم محمد ذكره كل يوم محمد شكره فرض الله لكن سيد الناس محمد محمد قال سيدنا لطيفا محمد بن تركي وفن شخصيا هذا الانسان من اللي يجي على المخرج شيء راس تبعه كم اللي راح تجي بس من هذا المكان میں اقتدام آج کے دل کی خطیب اور مقالہ نگار ڈاکٹر ابو سفیان اسلامی صاحب کو ان کے پروگرام کے طور پر اور یوٹیوب پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. بہت نازک راستوں سے گزرتے ہوئے وہ آگے بڑھے اور ایک لمحہ ایسا آیا تھا کہ سب میں ذرا الرٹ ہو گیا اس لیے کہ خطیب کا دیانتدار ہونا بہت ضروری ہوتا ہے لیکن انہوں نے اپنی ابتدائی نقطے پر جب کنز الایمان کا حوالہ دیا تو میں سمجھ گیا کہ ان کی علمی اور فکری اصابت اور زیادہ ہمارے گرو کی تنازعات سے گزر رہا ہے. اس لیے ایسے ہمارے دانش گاہوں میں بالعموم مدروب یا مخلوط سمجھے جاتے ہیں. میں دوسری بار آج کی اس کانفرنس کے حوالے سے محترمہ ڈاکٹر سیدہ صاحبہ سعدیہ صاحبہ کی کاوش کا اعتراف کرتے ہوئے خراج تحسین پیش کرتا ہوں. لیکن محدود سی معلومات کے مطابق اس وقت جو وسیع پنجاب کی جامعات ہیں جو کہ اپنے علمی تاریخ کے حوالے سے بہت چکی ہمارے شاید ان سب میں اس کانفرنس کا حوالہ بہت ہے اور اس کے لیے یقیناً اقبال نے کہا تھا کہ چیٹے کا ذکر چاہیے شادی کا تجسس وہ جس انداز کی مجھے آرگنائز کرتی ہیں. میں اللہ رب العزت سے دعا کروں کہ اللہ ان کو اس کاوش کی روشنائی پر عطا فرمائے. ہمارے یہاں بالکل کیونکہ میں ایڈمنسٹریشن اور مینجمنٹ کام ہوں اس پہ ایک بات شکر ہے ڈاکٹر اسلامی صاحب چیزوں کو ہم پروفیشنل لیول میں دیکھتے ہیں اس سے ذرا بہتر کریئے کے لیول پر اور بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ ہم اسپرچل لیول پہ جا کے چیزیں آج میرے دیش کے اندر آج اس موجودہ بہت کی مناسبت سے میں نے جس درد مندی اور دلسوزی کا اظہار کرنا چاہتا ہوں اس میں ایک یہ بھی ہے کہ سیرت نگاری کا اگر قرآن سے حوالہ تھوڑا کمزور ہوا ہے اس کے ساتھ ہمارے محراب و منبر کا حوالہ یہ بڑے صغیر کی جو گزشتہ 200 سالہ تاریخ جس کا اس وقت بطور خاص ذکر ہوا ہے اس کا علمی حوالے سے جو بنیادی ملتا ہے اس کے نظام ملے اور درس نظامی کے اندر ہماری دینی دستگاہوں کے اندر اس انداز میں سیرت طیبہ کے ساتھ ہمارے حاضرین کا ہمارے علماء کا وہ تعلق پیدا ہی نہیں ہوتا. اور ایک بات ہے تو یہ بات ہوئی تھی کہ دین سراپا سوتن اندر طلب کہ اگر ایک بات سے پوچھتے ہو
دین کیا ہے تو اقبال یہ کہتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں فنا ہو جاتا ہے. لیکن ہمارے یہاں جب یہ دس اسلامی 1748 میں ملا نظام صاحب کی تقریب ہوئی, یہ شاید سے تشریف لے گئے, تو موجودہ دس اسلامی ان کے ساتھ منسوخ ہے. اور اس سے قبل ہمارے یہاں جو درسیات کے سلیبس کا انحصار ہے اس کی تاریخ اگر ہم دیکھیں تو اس کے اس کو ہم چار ہفتے پر بعد میں تسلیم کر سکتے ہیں. لیکن یہ موجودہ اور آخری اس کے دو پہلو جس کے اثرات اور اثرات آج اس خطے کے مسلمان وہ سمیٹ رہے ہیں, اس میں ایک تو یہ تھا کہ تزکیہ اور طہارت جس کے لیے تصوف شامل تھا سلیبس میں وہ ملا نظام الدین شاہی نے بھی کہتے ہوئے خارج کر دیا کہ تصوف پڑھنے کی چیز نہیں ہے, یہ تو کسی صاحب حال کی مجلس میں بیٹھنے کی چیز ہے. وہ کسی صاحب حال کی مجلس وہ تو نصیب نہ ہوئی, اور جو ایک پڑھنے کا عمل تھا جو ایک سلیبس میں ہمارے مبارک پڑھ لیتے تھے, کچھ کو محدود پڑھ لیتے تھے, یا اس نوعیت کی دیگر صوفیہ کی وہ کتابیں جس کے سبب طبیعت میں اداس اور گرمی اور ریت کو پیدا ہو رہا تھا, ان چیزوں سے بہت پیدا ہو گیا. اور اس کا پھر نتیجہ کیا ہوا کہ واعظ شہر اور خطیب جب قوم پر مسلط ہوا تو اس کی ترجیحات اور اس کے جو پریورٹیز تھی ان پر, تو میں سمجھتا ہوں کہ آج جب ہم ان چیزوں کو اور ان خطوط کو دیکھ رہے ہیں تو ہمیں یہ سارے علم اور یہ سارے احساس ان کو بھی پیش نظر رکھنا چاہیے. درس اسلامی کے اندر جب سیرت تجربہ نہیں پڑھائی جاتی اس انداز میں جس طرح اس کا تحفظ اور اس کا غلبہ ہونا چاہیے, تو اس کا بھی لازمی نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے محراب اوپر اور ہمارے وائز اور ہمارے جس کی وجہ سے جو سننے والے ہیں تو آڈینس جب تک خطیب اور وائز ان کی بات سمجھ نہیں ہوتی ہے اس میں بھی وہ چیزیں وہ محل اس وہ ایلیمنٹ اور وہ کہتے اس میں مجھے نہیں ہوتا. حضرت اقبال آپ نے یہ تحریر شروع کی تھی 1937 سال میں لیٹر لکھا تھا کہ دنیا کے اندر اپنے جو تہوار منانے کا سلسلہ ہے وہ ہمیشہ عروج پر رہا ہے, اور انہوں نے کہا تھا کہ 350 سال گزرنے کے باوجود نبی اکرم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی عظمت آپ کی رفت کا سورج نصف النہار پر ہے. اقبال نے کہا تھا کہ ہمیں کوئی ایسا اہتمام کرنا چاہیے جو ہمیں سیرت تجربہ اور سورہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنی وابستگی کو مضبوط کرنے کا ذریعہ بن سکے. اور پھر اس کے لیے انہوں نے کہا تھا کہ ایک ایسا ہونا چاہیے جس دن ہم اپنے روزمرہ کے معاملات کو درج کر اکٹھے ہوں, اور پھر کوئی شخص جو سیرت تجربہ اس پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس پر بیان کر سکے اس کو کھڑے ہونا چاہیے, اور پھر وہ آپ کے شمائل آپ کے خسائل اور آپ کے چلنے کے انداز آپ کے بولنے کے انداز اس طرح بیان کرے کہ جس سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ذات کے ساتھ ہمیں محبت اور وابستگی. اقبال نے کہا تھا کہ انفرادی سطح پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنا یہ بھی ایک درجہ ہے. دوسرا درجہ انہوں نے کہا کہ اجتماعی طور پر اکٹھے ہو کر کسی ایک کو آپ کی بارگاہ میں عقیدت اور عادت و محبت کا نذرانہ پیش کرنا ہے. تیسرا لیول جو میں لکھتا ہوں بات کے اسپرچل لیول, اس نے کہا کہ یہ مرحلہ
है नगर के मुश्किल है कि हमें ये देखना चाहिए और सोचना चाहिए और ये तसव्वुर करना चाहिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपका उस्वा और आपके बयान की तहकीकात वो हम पर गुरूर कर रही है और हमें अमली तकबीक करनी चाहिए जैसा मौलाना रूम ने कबू आलू वाक्य है कि आप एक दफा एक बाजार से उतर रहे थे कभी बच्चे खेल रहे थे बच्चों ने आवाज दी कि हजरत हमारा सलाम लेके जाइएगा मौलाना के दिन दो इकट्ठे हुए एक एक करके सलाम लेने लगे इतने में एक दूर से बच्चा आता दिखाई दिया और उसने भी इशारा किया कि आप ये कहा मैं भी हाजिर हो रहा हूं मौलाना उसके लिए हुए और देर तक हुए उनसे सारे के लोग चले गए तो साथ हाजिर था उसने सवाल किया बच्चे के लिए आप कितनी देर हुए तो आपने जो जवाब दिया वो आज की इस कॉन्फ्रेंस का मेरे और आपके लिए बहुत बड़ा सबक है आपने कहा कि मैं ये गुमान करता हूं मैं सोचता हूँ रियलाइज करता हूँ कि अगर मेरे रसूल के साथ जो मैं आपके शायद वापसी पैदा करने की जरूरत है सीरत के लिबास सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उस वह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इसके बगैर उरूज इर्तका बुलंदी और पेशवाई मुमकिन है और ना ही अपनी अकदार और रिवायात को इस अहद में बचाने के लिए हमारे पास और कोई नसीहती नबी अकरम रसूल मुहतशम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम आपकी जात वजह तखलीक कायनात है आपकी बारगाह में क़िदरत अरादत और मोहब्बत करने के लिए तमाम है इस पर मुबारकबाद पेश करता हूँ और बाहर जी ने कहा कि बात आइए इजाजत में जाने के बगैर जिंदगी क्या है मुसलसल शुरू करना ही है आपसे पहले ना खुश की थी नारा लगी या रसूल अल्लाह आप आए हैं कि कितना बेहार है बहुत शुक्रिया मेहमान आपके कहना है जाने आपने तरक्की के लिए बारे में तआवुन और इश्तराक अज़मत ज़रूरी है और आज हमारे दरमियान हमारे यहाँ से सियालकोट में एशियन यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर साहब ने हमारी दावत को कबूल करते हुए हमें साजिश बची है कि हम उनको यहाँ पर मजबूर कर सकें तो मैं दावत नहीं करूँगा और थोड़ा सा तआवुन करवा दूँ जब ये जामिया जिसे यूनिवर्सिटी से आलकोट का आगाज हुआ था तो ज्यादातर उन्हीं जिलों में जिसे यूनिवर्सिटी फैसलाबाद का भी आगाज हुआ था तो प्रोफेसर डॉक्टर साकिब हुसैन साहब के पार्टी वाइस चांसलर रहे हैं और आजकल एशिया यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर हैं मैं उनसे बहुत खुश हूँ कि वो आए और अपने ख्याल मुझे यहाँ पर सियालकोट की धरती पे ये मेरा तीसरा दौरा है पहले मैं फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट था तो मैं सियालकोट आया था दूसरा मेरा दौरा था 2019 जब सियालकोट यूनिवर्सिटी प्राइवेट यूनिवर्सिटी के मुझे मदू किया के आप इस इदारे के सरबराह बने तो मेरे रिस्पेक्ट भी मुझे माजरत कर ली थी तो ये आपका तीसरा दौर है और जिंदगी का आखिरी दौर है
इस यूनिवर्सिटी के साथ मेरा ऐसा प्रॉब्लम जिस तरह हमारे मेजबान ने जिक्र किया कि मैं लाहौर गया, वहाँ मैंने मुझे सखी साहब ने कहा कि आपने एक फोन कर दिया है, मैंने कहा कि इस पर मैं तो ऑलरेडी वाइस चांसलर हूँ, तो नहीं कहते आपको एक और चार्ज भी हमने दिया है गवर्नमेंट कॉलेज ओपन यूनिवर्सिटी फैसला था। तो इस तरह मैंने उनसे ऑर्डर लिए, उन ऑर्डर में तीनों यूनिवर्सिटी का जिक्र था। तो दूसरे जो मेरे कलीग थे महापुर से और मेरे गुजरात से, मैंने उनको टेक्स्ट किया कि ये आपके एडिशनल एजाज है तो आपके कबूल करें। तो इस तरह इस यूनिवर्सिटी के साथ बड़ा मतलब तारीखी सा तलक है। मैंने कोशिश की कि तीसरी यूनिवर्सिटी को फैसलाबाद वुमेन यूनिवर्सिटी को भी आपकी तीसरी यूनिवर्सिटी की तरह स्टैब्लिश करके जाऊँ। तो मैंने उसके लिए आठ मरले जमीन भी ली और सिर्फ दो दिनों में हायर एजुकेशन कमीशन से एलओसी भी दिया, पहले अरबी फिर इस्लामिया उर्दू पर्शियन के मजामीन शुरू करने के लिए कि वहाँ हम फिर अब पी एच डी अंडर ग्रेड भी चली गई। मैंने कोशिश की कि ये यूनिवर्सिटी हमारे साथ साथ चले। तो मैंने पाकिस्तान को फैलाव के लिए 2014 मैं स्टेट चला के मेरे बच्चे वहाँ आए। तो वन फन नाम मुझे कॉल आई नाम इस्लाम साहब की कि डॉक्टर असलम असलम जी मैंने आपका नाम सुना है, ये है वो है, हम एक यूनिवर्सिटी स्टैब्लिश करना चाह रहे हैं तो आप तशरीफ लाएं और हमें अंदाज बख्शे। तो इस तरह मैं नवंबर में आया था सियालकोट, उन्होंने मुझे इस यूनिवर्सिटी का इंचार्ज बनाया जो अभी तक बिल्कुल बेटी है, जिसको अभी हम नष्ट कर रहे हैं। इसका एक्ट पास हो चुका है, इसका नाम ग्रैंड एशियन यूनिवर्सिटी ऑफ सियालकोट भी एचईटी में रखा है, अभी नहीं रखा। हमने उसको किया था और उन्होंने कहा कि वो आप थोड़ा बड़े स्कोप का नाम रख रहे हैं, इसको थोड़ा मेल डाउन करें। तो इस तरह इसका नाम ग्रैंड एशियन यूनिवर्सिटी ऑफ सियालकोट बना, इसका एक्ट पास हो चुका है, तो नोटिफिकेशन हो चुकी है, हम एचईसी के पास गए हुए हैं। इनकी बड़ी तवक्कुआत थी कि मैं जल्दी से इसका एलओसी जीसी यूनिवर्सिटी फैसलाबाद की तरह ले आऊंगा। तो यहाँ वहाँ के हालात भी बदले हुए थे, कोशिश कर रहे हैं शायद वो मिल ही जाएगा सर इस बात की। तो इस सिलसिले में डॉक्टर रुखसाना साहब से इत्तेफाक हुआ मिलने का दो हफ्ते पहले, तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि आप मुझे इतने मुख्तलिफ अरसे के लिए पहचान कर मुझे दावत दी इस इतने इम्पॉर्टेंट टॉपिक की कि जिसका मैं बड़ा मुद्दा हूँ और मैंने कई कॉन्फ्रेंसेस कराए यहाँ पे मोहतरम जनाब साहब भी तशरीफ लाते रहे हैं। तो हमने भी वहाँ से कॉन्फ्रेंस चेयर मुकर की और फैकल्टी ऑफ कॉन्फ्रेंसेस को उसका इंचार्ज बनाया है। तो इस छोटे से आरंभ के बाद मैं आपको बताना चाहता था कि थोड़ा
मैं बता रहा हूँ कि आई एम द लास्ट लैक ऑफ माई लाइफ, तो इंशाल्लाह इस यूनिवर्सिटी को हम एस्टेब्लिश करेंगे, तो इन बात के साथ मैं बड़ी रिस्पेक्टफुली सराय साहब से इख्तलाफ करूँगा। लगता है बात नहीं कि उन्होंने कहा कि हम सीरत में कुरान से थोड़ा सा पीछे हट गए हैं, वट एवर, मैं सही कंप्लीट नहीं कर सका, लेकिन मैं महरूम समझता हूँ। मेरा भी ख्याल है सीरत और कुरान दो डिफरेंट चीजें हैं। कुरान किस पे नाजिल हुआ है, कौन सी वो हस्ती है जिस पे ये नाजिल हुआ है? जैद बकर पे तो नहीं हुआ, हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कुरान भी नाजिल हुआ है और उसके कॉन्टेक्स्ट से नाजिल होने के मैंने कोशिश की है। आजकल जैसे मैं इसका तर्जमा पढ़ रहा हूँ कुरान मजीद का, और कोशिश मेरी है कि मैं जो है ना तफसीर भी पढ़ू, बहुत सारी तफसीर मैंने इकट्ठी कर रखी है तो पढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ, तो अरबी सीखने की भी कोशिश कर रहा हूँ, वो तो मैं आपको जाते हुए बताऊँगा। तो थोड़ा सा कॉन्फ्रेंस के हवाले से